दोस्तों, यह भिखारी सेंटा क्लॉज से भीख मांगने लगता है। तभी सेंटा क्लॉज पैसे उठा खाता है, फिर उसको देने लगता है। तभी वह पैसा नहीं देता है और भिखारी रोते हुए ठंड में बैठ जाता है और सेंटा क्लॉज जाने लगता है। तभी कि वह अपनी गाड़ी के शीशे में देखता है तो सेंटा क्लॉज को भिखारी पर दया आ जाती है। तभी अपना सेंटा वाला कोट डाल देता है और उसके साथ में कुछ पैसे भी डाल देता है। भिखारी यह देखकर बहुत खुश हो जाता है और कहने लगता है, इस सेंटा के लिए वीडियो को एक लाइक जरूर से करना।